نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین و ناظرین الحمدللہ تعالی ہم اللہ جل مجدہ کی توفیق سے تصوف اور تعلیمات صوفیہ کے موضوع پر سلسلہ وار گفتگو کرتے ہوئے آج تصوف کی حقیقت اور ماہیت پر مزید روشنی ڈال رہے ہیں، جبکہ موضوع کے اس حصہ پر ہم اپنی گفتگو کا آغاز پچھلی دو نشستوں میں کر چکے، اور یہ بات میں نے واضح طور پہ بیان کر دی تھی کہ تصوف کی بنیاد اور تصوف کی اساس قرآن مجید اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور قرآن مجید میں تصوف کا مضمون تزکیہ کے عنوان کے تحت، احسان کے عنوان کے تحت، اور زہد اور طریقہ ان دو عنوانات کے تحت بیان ہوا ہے۔ میں نے احسان کے باب میں ایک بڑی جامع مضمون پر مشتمل آیہ کریمہ کوٹ کی تھی، اور اسی طرح الطریقہ کے موضوع پر سورۃ الجن سے ایک آیت کریمہ اپنے سیاق و سباق کے ساتھ کوٹ کی تھی، تزکیہ کے حوالے سے آیات کریمہ کوٹ کی تھی۔ آج اپنی گفتگو کو حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف بڑھانے سے قبل ایک ریفرنس میں چاہتا ہوں کہ زہد کے حوالے سے قرآنی حوالہ دے دیا جائے۔ زہد، جیسا کہ میں نے ذکر کر دیا تھا اور اکثر اہل علم بھی اور سامعین ناظرین جنہیں شغف ہے دینی علم کے ساتھ، وہ یہ سمجھتے ہیں اور جانتے ہیں کہ زہد کا معنی دل کا دنیا سے بے رغبت ہونا ہے، دنیا کی زینتوں سے، دنیا کے لہو و لعب سے، دنیا کی خواہشات اور شہوات سے، اور دنیا کی طلب اور حرص سے دل کا بے رغبت ہو جانا، دل کا کنارہ کش ہو جانا، اور پھر آخرت کی طرف اور اللہ کی طرف دل کا لگ جانا، یہ ہے زہد۔ زہد کا مضمون کتب حدیث میں سے ہر کتاب کے اندر پورا کا پورا ایک باب اور ایک کتاب موجود ہوتی، ہم اس کا تذکرہ انشاءاللہ تھوڑا آگے چل کے کریں گے جب ہم اس موضوع پر روشنی ڈالیں گے کہ تصوف کے موضوع پر ابتدائی کتب کیا تھی تاریخ اسلام میں، جن کے ذریعے مضمون تصوف کا علمی ذخیرہ تیار ہوا۔ اس وقت انشاءاللہ تعالی اس پر ہم علمی ریفرنس کے ساتھ بات کریں گے۔ اب قرآن مجید کی ایک آیہ کریمہ جو اس وقت میں کوٹ کرنا چاہتا ہوں، جو زہد کے بیان کو بڑے اچھوتے انداز کے ساتھ ہمارے سامنے لاتی ہے، اور وہ سورہ یوسف کی ایک آیت ہے۔ سورہ یوسف کی آیت نمبر 19 اور 20 کو اگر آپ پڑھیں، اور سورہ یوسف 12ویں سورت ہے قرآن مجید کی، یہاں پر وہ موضوع بیان، وہ مضمون اور وہ واقعہ بیان ہو رہا ہے کہ جب
यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने जो हासिद थे उन्होंने आपको एक खुश्क कुएं में या पुराने कुएं में गिरा दिया, और फिर वो आपने सुन रखा है कि फिर एक झूठा खून अपने उनके कमीज़ पर लगाकर रोते हुए सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम के पास जा पहुँचे। तो जब उन्होंने उस कुएं में आपको गिरा दिया तो उस वक्त राहगीरों का एक काफ़िला वहाँ पहुँचा, तो उन्होंने अपना एक आदमी पानी भरने के लिए कुएं के पास भेजा। उसने अपना डोल कुएं में लटकाया और अचानक उसकी नज़र सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम पे पड़ी। वो खुश हो गया और चीख उठा के ये लड़का है, और उसने समझा कि ये अच्छा कीमती सामान तिजारत है, अच्छे पैसों के साथ मिस्र में बिकेगा, उसको छुपा लिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई वो हासिदीन जिन्होंने आपको गिराया था, जब उन्होंने देखा तो वो भी वहाँ पहुँच गए, और उन्होंने उन लोगों के सामने जो वो राहगीरों का काफिला था ये ज़ाहिर किया कि ये हमारा भगोड़ा ग़ुलाम है, हमारा स्लेव है, भाग गया था। जब उनसे बात की तो उनको उन्होंने देखा कि वो उसके ख़रीदने यूसुफ अलैहिस्सलाम के ख़रीदने के बारे में उनके दिल में रग़बत नहीं है, उनके दिल बेरग़बत हैं उनकी ख़रीदारी के बाब में। तो लिहाजा उन्होंने बड़ी कम कीमत पर गिनती के चंद दिरहमों के इवज़ आपको बेच डाला। इस मुकाम पर कुरान मजीद कहता है, और उसकी वजह यह है कि उन्होंने देख लिया था कि वो जो राहगीर थे वो आपको ख़रीदने के बाद में पहले ही बेरग़बत थे। उनकी इस कल्बी बेरग़बती यूसुफ अलैहिस्सलाम को ख़रीदने में उनके दिलों का बेरग़बत होना, इसका ज़िक्र ज़ाहिदीन और सिफ़त ज़ुहद के साथ कुरान ने किया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वशरौहु बिथमनिन बख्सिन दराहिम मअदूदा वकानू फ़ीहि मिनज़्ज़ाहिदीन। और यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने जो मौका पर आ गए थे उसे अपना भगोड़ा ग़ुलाम कहकर उन्हीं के हाथ, यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने उन्हीं के हाथ बहुत कम कीमत गिनती के चंद दिरहमों के इवज़ बेच डाला। वकानू फ़ीहि मिनज़्ज़ाहिदीन, क्योंकि वो राहगीर यूसुफ अलैहिस्सलाम के ख़रीदने के बारे में पहले ही बेरग़बत थे, उनके दिलों में उनके ख़रीदने के लिए कोई रग़बत, कोई लालच, कोई हिर्स, कोई तलब नहीं थी, बेरग़बत थे। अब उनकी उस अमल में, उनकी ख़रीदारी के अमल में दिलों की बेरग़बती को कुरान मजीद ने ज़ुहद करार दिया। दुनिया का ख़रीदो फ़रोख्त है, बेचना है, नफ़ा कमाना है, तो उन्होंने देखा कि इनके दिलों में रग़बत नहीं है, इसे ख़रीदें किसी वजह से। तो फिर वो उन्होंने कम कीमत पे जब बेचा तो ले लिया उन्होंने, और फिर उन राहगीरों ने जाके मिस्र में आपको बेच दिया। तो कुरान मजीद यहाँ वकानू फ़ीहि मिनज़्ज़ाहिदीन, बड़ी बुनियादी बात जो ज़ुहद की ऐन हकीकत और ऐन माहियत है उसका बयान करता है कि वो उसकी ख़रीदारी के बारे में उनके दिल ज़ाहिद थे, यानी बेरग़बत थे। तो इसी से आका अलैहिस्सलाम ने दुनिया की बेरग़बती के तसव्वुर को अख़्ज़ फरमाया, और उसी बेरग़बती को कुरान मजीद के इस बयान की तरह ज़ुहद का नाम दिया, और फिर अहादीस नबवी में जगह जगह कसरत के साथ ज़ुहद की फ़ज़ीलत आती है। फिर ज़ुहद पर अबवाब कायम हुए, किताबें लिखी गईं, और बहुत कोई हदीस की किताब ज़ुहद के उनवान से खाली नहीं, जिसका लुब्बे लुबाब यह है दिलों का दुनियावी उमूर से, दुनियावी हिर्स से, दुनिया के नफ़ा और नुकसान से, दुनिया के लालच से, दुनिया की ज़ेब व ज़ीनत से दिलों का बेरग़बत होना। अब ये वो बेरग़बती है जो दरअसल, अब ये तो एक वाक़या था जो कुरान मजीद से मैंने रेफ़र कर दिया, कोट कर दिया, वो एक अमल यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम की ख़रीदारी में उनके दिलों में रग़बत न थी, ये बात एक तरफ ख़त्म हो गई। यहाँ से हमने ज़ुहद और ज़ाहिदीन का लफ्ज़ इस्तिलाह और उसका माना ले लिया कि उसका इतलाक़ किसी अमल की दिली बेरग़बती पर होता है। अब दुनिया
और दुनिया की ज़ेब व ज़ीनत और दुनिया के हिरस व हवस और दुनिया की ख्वाहिशात व शहवात, इनकी रग़बत इंसान के दिल में और इंसान की तबीयत में फितरतन रखी गई है। अब इस रग़बत को ख़त्म करना या कम करना या दबाना और दिल को इस मुकाम पर ले आना कि वो इन ज़ीनतों से बेरग़बत हो जाए और आखिरत की ज़ीनों की तरफ राग़िब हो जाए और फिर अल्लाह के रज़ा और उसकी रज़ा के हुस्न व जमाल और उसकी अता की तरफ राग़िब हो जाए और दुनिया से बेरग़बत हो दिल। अब ये जो ज़ुहद का मुकाम है कैसे अचीव हो, ये सारा प्रोसेस ज़ुहद का ये तसव्वुफ कहलाता है। अब इसका तज़करा, ये जो ज़ुहद का मैंने जिसको कोट किया कुरान मजीद से, इसका ज़िक्र एक हदीस नबवी में आता है। हम आगे चल के जब हदीस को कोट करते हैं तो इंशाअल्लाह इसको रेफरेंस मिलेंगे। तो ये कुरान मजीद के रेफरेंसेस थे तज़किया के लिए और ज़ुहद के लिए और एहसान के लिए और तरीक़त के लिए। अब हम इसी की रूट्स तसव्वुफ के और इसके ओरिजिन्स हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बस एक बुनियादी रेफरेंस के तौर पे इजमालन इख्तिसारन ले रहे हैं, क्योंकि तफसीली इन तमाम उमूर पर इंशाअल्लाह हवाला जात और बातें और तशरीहात आगे अपने अपने मौजू के तहत आती रहेंगी। इसी तरह ये तसव्वुफ की जो मुबादियात हैं, जो बुनियादी सिफत है, जो बुनियादी मज़मून है, जो उसकी हकीकत और माहियत है, और वो तज़किया और ज़ुहद और एहसान और तरीक़ा है। इसका ज़िक्र फिर हदीस नबवी में आया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में। तज़किया के ऊपर भी अहदीस कसीर हैं, तज़किया नफ्स पर, और फिर एहसान पर भी कसीर आयात कुरानी भी हैं और अहदीस नबवी भी हैं। और मारूफ हदीस वो मुत्तफ़क अलैह है जो एहसान का एक ख़ास माना जो तसव्वुफ़ की बुनियाद बनता है उसको, वो हदीस वाज़े तौर पर उसकी हदूद और उसके मुकाम और दर्जा को मुतय्यन कर देती, उसमें गुंजाइश नहीं रहती लफ्ज़ एहसान की किसी और माना की तरफ ले जाने की और तावील करने की, और उसमें जनरोसिटी का या काइंडनेस का या किसी के साथ भलाई करने का या बेनोवलेंस का माना नहीं पाया जाता, जो हदीस में बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क अलैह अर्ज़ कर रहा हूँ। मारूफ हदीस है जिसका तज़करा कई बार हुआ, जिसमें सैयदना जिब्राईल अमीन आका अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर होते हैं। यह सही बुखारी में भी है, सही मुस्लिम में भी है, और आके अर्ज़ करते हैं, सवालात करते हैं, और सबसे पहला सवाल करते हैं कि इस्लाम क्या है। उस पर हुज़ूर अलैहिस्सलाम इस्लाम के सवाल के जवाब में ये जो अरकान इस्लाम है, शहादत तौहीद व रिसालत और इकामत सलात और इताए ज़कात और सौम रमज़ान और हज, इन आमाल का ज़िक्र फरमाते हैं। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इन अहकाम की बजावरी और उसकी ताअत इन आमाल में और ये इबादत के जो बुनियादी उसूल हैं इनका तज़किरा फरमाते हैं। फिर वो सवाल करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान क्या है? तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फिर ईमान के सवाल के जवाब में फिर जो टेनेट्स ऑफ फेथ हैं, वो पिलर्स ऑफ इस्लाम थे, जो बेसिक इस्लाम की फंडामेंटल प्रैक्टिसेस हैं, ये जो टेनेट्स ऑफ फेथ हैं, जो बुनियादी अकीदा जिस पर कायम है, ईमान के जवाब में, सवाल के जवाब में फिर इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह पर ईमान लाए और अल्लाह के रसूलों पर ईमान लाए, मलाइका पर ईमान लाए, अल्लाह की वही पर उसकी किताबों पर ईमान लाए, आखिरत के यौम पर ईमान लाए, बास बादल मौत पर ईमान लाए, अल्लाह की तकदीर पर। तो ईमान के जो बुनियादी असातीन और अरकान हैं उनका तज़करा फरमा देते। तो इस्लाम की वजाहत हो गई ज़ाहरी आमाल, ज़ाहरी तात और इबादत की शक्ल में। ईमान का जवाब आका अलैहिस्सलाम ने वाज़े फरमा दिया बुनियादी अकीदा की शक्ल में। और फिर वो तीसरा सवाल करते हैं, मल एहसान, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहसान क्या है? तो यहाँ से तो एक बात वाज़े हो गई कि अब इस मुकाम पर जो मुत्तफ़क अलैह हदीस है जिब्राईल से, सीधा जिब्राईल अमीन के सवाल से और हुज़ूर अलैहिस्सलाम के जवाब से वाज़े तौर पर जो अमर मुतय्यन हो जाता है वो ये है कि इस मुकाम पर एहसान से मुराद कती तौर पर
किसी आदमी के साथ भलाई करने वाला अमल ये इस एहसान का माना नहीं है। न उस ज़िमन में यह सवाल किया गया है और ना का अलैहिस्सलाम का जवाब उस अमल की निशानदेही करता है। वो एहसान का एक अलग मौजू है, भलाई का, खैर का किसी के साथ, नेकी का, वो अलग मौजू। ये तो इस्लाम एक दर्जा था जिसके नतीजे में इंसान मुस्लिम बना, उसके ऊपर फिर एक ईमान दर्जा था जिसके नतीजे में इंसान मोमिन बना, और ये वो मुकाम है जिस पर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया आराब का जिक्र करते हुए, बदुओं का जो मदीना के गिर्द नवा में रहते थे और जिन्होंने कबूल इस्लाम तो किया था मगर अभी ईमान उनके दिलों में, उनके सीनों में, उनकी रूहों में मुतमक्किन नहीं हुआ था, ईमान उनके दिलों में रासिख नहीं हुआ था। और कुरान मजीद ने कहा कि तुम अभी ये न कहो कि हम ईमान ले आए, बल्कि आमनू की बजाय कहो कि असलमु, हमने इस्लाम कबूल किया, क्योंकि अभी तुम्हारी जाहिर पर ताअत का रंग आया है, तुम इस्लाम के ज़ाहरी आकाम की ताअत में दाखिल हुए हो, तुमने इस्लाम के ज़ाहरी आमाल को अपनाने का आगाज़ किया है। ये न कहो कि हम ईमान लाए, कहो हम इस्लाम ले आए, यानी दायरा इस्लाम में दाखिल हो गए, क्योंकि फरमाया इस वजह से कि अभी ईमान तुम्हारे कुलूब में रासिख और मुतमक्किन नहीं हुआ। तो ईमान फिर वो दर्जा है कि जब इस्लाम जाहिर से बढ़कर इंसान के बातिन में उतर जाता है, उसके कल्ब में वो अकीदा और ईमान एक नूर बनकर मुतमक्किन हो जाता है, जागुजी हो जाता है, उसके जाहिरी इकरार के साथ और ज़ाहरी ताअत के साथ उसके कल्ब की तस्दीक और कल्ब का इत्मीनान और कल्ब का तमक्कुन और इस्तिकरार उसके साथ शामिल हो जाता है, तो जाहिर के साथ बातिन भी शामिल हो जाता है, फिर वो ईमान का दर्जा बनता है। अब इस्लाम और ईमान का जिक्र करके फिर तीसरा दर्जा, हाईएस्ट रैंक पूछ रहे हैं सैयदना जिब्राईल अमीन, और हाईएस्ट रैंक पूछते हैं कि एहसान क्या है। इस पर आकर इस्लाम जवाब देते हैं अल एहसान अन तअबुदल्लाह कअन्नका तराहु फइन लम तकुन तराहु फइन्नहु यराका। एहसान इस मुकाम का नाम है, इस मर्तबे का नाम है, इस कैफियत का नाम है कि तू अल्लाह की इबादत इस कैफियत में, इस हाल में करे, कअन्नका तराहु, गोया तो उसके जलवा हुसन का मुशाहदा कर रहा है, गोया तो उसको देख रहा है। फइन लम तकुन तराहु, और अगर तेरी हालत उसके मुशाहदा का तसव्वुर कायम करने की न हो और तुझे मुशाहदा की हालत नसीब न हो, तो फइन्नहु यराका, फिर कम से कम तेरा दर्जा, तेरा हाल, तेरे कल्ब का, तेरे बातिन का, तेरी रूह का और तेरे बातनी तसव्वुर का और तेरे बातनी इलाका का जो अल्लाह के साथ ताल्लुक कायम है दौरान इबादत, उसकी हालत कम अज़ कम ये हो कि वो तुझे देख रहा है। अब ये जो दो कैफियतें हैं, या मुशाहदा करे और अगर मुशाहदा की हालत नसीब नहीं तो मुराकबा का तसव्वुर, उसकी निगरानी का तसव्वुर, तो फरमाया कि एहसान ये है। साफ जाहिर है कि जब ईमान की बात हो चुकी और ईमान अकीदा था और वो इकरारुम बिल लिसान व तस्दीकुम बिल कल्ब दो चीज़ों के साथ इबारत था, जबकि इस्लाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बुनियादी इबादात और उसकी बुनियादी ताआत का मजमुआ था, तो वो ताआत और इबादत की शक्ल में आ गया जो ज़ाहरी आमाल की सूरत में अपीयर होता है। ईमान इकरारुम बिलिसान, ज़ुबान से इकरार करने के साथ दिल की तस्दीक और दिल के इत्मीनान और दिल के तमक्कुन और इस्तिकरार के साथ इबारत हो गया ईमान। तो इस तरह अकीदा की बुनियाद भी आ गई और इताअत और ताअत की इबादत की बुनियाद भी आ गई ईमान और इस्लाम की शक्ल में। तो अब इन दोनों चीज़ों के हासिल हो जाने के बाद अब सैयदना जिब्राईल अमीन सवाल कर रहे हैं कि अब या रसूलल्लाह फरमाइए कि एहसान क्या है। गोया उम्मत को ये बताना चाह रहे हैं आका अलैहिस्सलाम से पूछकर, और आका अलैहिस्सलाम ने जो जवाब मरहमत फरमाया वो सरीहन ये पैगाम दे दिया कि जिस तरह इस्लाम, मल इस्लाम और उसका जवाब और अरकान इस्लाम दीन का हिस्सा है, जिस तरह ईमान दीन इस्लाम का हिस्सा है, इस तरह मर्तबा एहसान और हालत एहसान भी
दीन का हिस्सा है और ईमान अकीदा की असास फराम करता है, इस्लाम आमाल और ताआत की असास और बुनियाद फराम करते हैं, जबकि एहसान कल्बी बातनी और रूहानी हालत और कैफियत के मर्तबे की असास फराम करती है। कल्ब बातिन की एक रूहानी हालत है, एक कैफियत है। वो कल्ब बातिन की रूहानी हालत और कैफियत को पाना, उस मर्तबे तक पहुंचना, उसके लिए तगोदो करना और उसके शरायत पूरे करना और उसके तकाजों को पूरा करना कि इंसान अंता बुदल्लाह का अन्ना का तरा हो के रुतबे कर पहुंच जाए, और अगर इस मुकाम तक न पहुंचे तो फइन्नहु यराका की कैफियत उसके कल्ब बातिन में मुतमक्किन हो जाए, या उसे हालत मुशाहदा नसीब हो या मुराकबा नसीब हो, इसके तकाजे पूरे करके इस दर्जे तक पहुंचना ये तसव्वुफ है। अकीदा के तकाजे पूरे करते हुए ये जो ईमान है वो इल्मुल अकायद उससे वजूद में आए, उससे इल्मुल अकीदा वजूद में आया ईमान के उन फंडामेंटल्स के जरिए, इस्लाम के फंडामेंटल के जरिए इल्मुल आमाल और इल्मुल अहकाम और इल्मुल फिक्ह व शरीयत वजूद में आया। इल्मुल फिक्ह व शरिया, इल्मुल आमाल, इल्मुल अहकाम वजूद में आया, और ईमान जिन टेनर्स के साथ आका अलैहिस्सलाम ने उसको ताबीर फरमाया था, उस सब्जेक्ट को जब डेवलप किया तो उससे इल्मुल अकायद और इल्मुल कलाम ये वजूद में आया, और जिस हालत और कैफियत को अचीव कर लेना जिसको एहसान का नाम करार दिया था, वो जब डेवलप हुआ एक सब्जेक्ट और साइंस बना तो उससे इल्मु तरीका, इल्मु ज़ुहद, इल्मु तरीका और उसी का नाम इल्मु तसव्वुफ हुआ। अब ये बात मुहद्दिस गुमारी, जो जलीलुल कदर मुहद्दिसों में हैं, उनसे पूछा गया, वो अपनी किताब अल इंतिसार में बयान करते हैं कि ये जो तसव्वुफ है और ये तरीकत है तसव्वुफ, इसकी असास और बुनियाद क्या है। तो वो यही जवाब देते हैं कि इसकी असास और बुनियाद वही समावी है, वही आसमानी है, और कती तौर पर वो कहते हैं इसमें कोई शक नहीं है कि वही आसमानी ने और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कुरान और सुन्नत की सूरत में जो वही आसमानी हुजूर अलैहिस्सलाम पे नाजिल हुई, उसमें कुरान और सुन्नत की दोनों शक्लों में जो मुकाम एहसान बयान किया गया ये असास तसव्वुफ और असास तरीकत है। तो गोया जब ईमान की तसही हो जाए और इस्लाम की तसही हो जाए, अकीदा सही हो जाए और आमाल और तात सही हो जाए, तो तसीह ईमान और तसीह इस्लाम के बाद फिर तसीह एहसान का मरतबा या तहसील एहसान का मरतबा आता है। अब इसका मतलब यह है कि यह दरअसल उसी तरह के उलूम हैं जैसे मैंने अर्ज किया, अकायद के उलूम आए, जैसे फ़िक़्ह और शरीयत के अहकाम के उलूम आए, जैसे तफसीर के उलूम आए, हदीस के उलूम आए, उसी तरह कुरान और हदीस से ओरिजिनेट हुए जिस तरह वो, उसी तरह तसव्वुफ और तरीकत के उलूम और इसके जमी मारिफ ओरिजिनेट हुए। मैंने जैसे अर्ज़ किया था कि रह गई इस्तिलाह, इस्तिलाहात उस तसव्वुर को वाज़ेह करने के लिए अहले इल्म फ़न बाद में वज़ा करते रहते हैं। मैंने जब ये बात अपनी पिछली नशिस्त में कोट कर दी थी सारी तफसील के साथ, तो बाद हज़ा मेरी नज़र में अल्लामा इब्ने खल्दून का मुकदमा मैंने इसी हवाले के लिए निकाला, और इसी हवाले के लिए मुकदमा जब निकाला तो उसमें बड़ी दिलचस्प बात बिल्कुल उसी मज़मून की ताईद अल्लामा इब्ने खल्दून ने की है मुकदमा में, और वो बयान करते हैं कि इल्म तसव्वुफ़ उलूम के चैप्टर में बात करते हुए बयान करते हैं कि इल्म तसव्वुफ़ भी अल्लामा इब्ने खल्दून अपने मुकद्दमा में ये भी उसी तरह उलूम शरिया ही का हिस्सा है, और बिला शक व शुबा उलूम शरियत ही का हिस्सा है जो दीन इस्लाम में वज़ा किए गए, और इस तसव्वुफ की असल सहाबा कराम और ताबईन और अतबा ताबईन का उस्वा हयात और उनका तरीक़ा ज़िंदगी है। अब ये एक इम्पार्शल, एक मुहक्किक है, एक फ़लसफ़ी हैं तारीख के और उलूम की तारीख के, एक इम्पार्शल मुहक्किक हैं, वो बयान करते हैं कि इसकी असल वही तरीका है जो सलफ़ आइम्मा और किबार मिन सहाबत व ताबईन व मिन बाद हैं,
जो हुजूर अलैहिस्सलाम के सहाबा का तरीक था, जो ताबेईन का था, जो उनके बाद अतबा ताबेईन का था, तो वही उनका उस्वा ज़िंदगी और उनका रविश हयात, वही इस तसव्वुफ़ की असास है। और फरमाते हैं असलुहा अल-उकूफ़ अलल इबादा वल इन्क़िता इलल्लाह तआला, और उसकी असल और कुछ न थी, उस दीन के तमाम अहकाम में अमल करते हुए इबादत पे कंसंट्रेट करना, अल्लाह की ताअत और बंदगी पर ज़ाहिर और बातिन में, और अल इन्क़िता इलल्लाह, और दिल का अल्लाह की तरफ मुनक़िते हो जाना, दुनिया से मुनक़िते करके दिलों का अल्लाह की तरफ राग़िब हो जाना, यानी इसको ज़ोहद करार दिया। वल इराज़ अन ज़ख़्रुफ़ दुनिया व ज़ीनतहा, तो दिलों का अल्लाह की तरफ राग़िब हो जाना और दुनिया की ज़ेब व ज़ीनत और उसकी हिर्स व हवस से उसका दिलों का एराज़ यानी किनारा कश हो जाना। और वो कहते हैं कि ये तसव्वुफ़ हकीकत में वही ज़ोहद है, वही ज़ोहद है जिसको जमी और जम्हूर आइम्मा इस्लाम सहाबा कराम से लेकर ताबेईन अतबा ताबेईन से लेकर आज तक पूरी उम्मत जिस ज़ोहद को कबूल करती रही है, जिस पर सबका इजमा है, उसमें इन्फिराद अनिल खल्क है, दिल का मखलूक के अंदर इन्वॉल्व होने की बजाय अल्लाह की मोहब्बत और उसकी ताअत और उसकी रजा में इन्वॉल्व होना, और इसके लिए तबीयत को आदी करने के लिए वक्तन फवक्तन इबादत में खलवत नशी होना, ये उसके तरीके हैं। और कहते हैं वकाना ज़ालिक आमन फिस्सहाबत वसलफ, और ये तरीके सहाबे कराम में आम थे, उनका आम मामूल था, ये कोई नया तरीका नहीं है जो बाद में सूफिया ने वज़ा किया, उनका आम मामूल था और ये सलफ़ सालहीन का मामूल था। फिर अल्लामा इब्न खलदून लिखते हैं कि बाद में जब अगला दौर आया दूसरी सदी हिजरी का, तो लोगों के अंदर मुखालतत दुनिया यानी दुनिया की रग़बत बढ़ने लगी, फतुहात हुई, माल दौलत आया और तरह तरह की फिर ऐश ज़िंदगी में आई और ज़ेब व ज़ीनत आने लगी, तो उलमा और दीनदार लोग और इबादत गुजार लोग और दीन के इल्म को फ़रोग देने वाले मुख्तलिफ़ उलमा जो थे अहले सुन्नत के, वो कहते हैं कि वो फिर इस दुनिया की इख्तलात जूं जूं बढ़ने लगी, तो उनकी तबीयतों में, उनके दिलों में भी माहौल के ज़ेरे असर रग़बत दुनिया की तरफ बढ़ने लगी। जब दुनिया की तरफ रग़बत बढ़ने लगी तो साफ ज़ाहिर है वो जो अल्लाह की बंदगी की तरफ और उसकी रज़ा की तरफ और आखिरत की जीनत की तरफ और अल्लाह की ज़ात की तरफ जो रग़बत क़ल्बी थी, रग़बत रूहानी थी, इराज़ अनिल ख़ल्क था, ये जो कैफियत दिल की थी, और इन्क़िता इलल्लाह था, ये जो दिल और रूह की कैफियत थी, ये सारी चीज़ें मुतासिर होने लगी और मुतासिर होने लगी और दीन में और दीन के गोया उलूम की तहसील में और दीन के उलूम की आगे फरोग और इशात में दुनियावी अखराज मकासद और रिया और तलब और हिर्स और जो और ज़ेब व ज़ीनत की जो शहवत है ये मिक्स होने लगी। जब ये कैफियत आई तो उस वक्त फरमाया इख्तसल मुकबिलूना अल इबादत बिस्म सूफिया, तो उस वक्त वो सहाबा कराम के बाद ताबेईन अतबा और ताबेईन का दौर जिन्होंने चाहा कि वो जो इबादत पर अल्लाह की ताअत का गलबा रहे तमाम दुनियावी उमूर के ऊपर, दुनिया के तमाम अशगाल जारी हों अपने फ़राइज़ की हद तक मगर अल्लाह की तरफ दिली रग़बत हर एक पर ग़ालिब रहे और दुनियावी शहवात मकसूद न बने बल्कि अल्लाह की रज़ा मकसूद रहे, दिल ताहिर मुज़क्का मुसफ़ा रहें, रूहों की रग़बत आखिरत की जीनत की तरफ रहे और अल्लाह की कुर्ब के लिए इंसान का रूहानी सफ़र जूं का तू कायम और दायम रहे, इंसान दुनिया में रहे मगर दुनिया इंसान के कल्ब पर ग़ालिब न होने पाए, दुनिया की जो मिठास है, दुनिया की रंगीनी है, दुनिया की हलावत है, वो इंसान के अंदर एक लालच बनकर एक हवा से मतलूब बनकर इंसान की कल्बी कैफियत को बदल के ना रख दे। तो उन्होंने जब इस एंगल पर ज़्यादा तवज्जो की और इस पर ज़्यादा मेहनत की और ज़ुहद पर ज़्यादा एफर्ट की ताकि वो दुनियादारी में मुलव्वस ना हो जाएं, तो फरमाया कि इस वजह से उन्होंने इस एफर्ट का नाम तसव्वुफ और इस तबके का नाम सूफिया दे दिया, वरना ये सूफिया वही मुहद्दिस थे, वही इमाम थे जो अतबा ताबेईन थे, वही इमाम थे जो ताबेईन में थे, जलील और कदर ताबेई थे, जलील और कदर तब वो ताबेई थे, यही वो आइम्मा थे जिनसे हदीस बयान हो रही थी, यही वो आइम्मा थे जो तफसीर कुरान के आलिम थे, जो हदीस नबवी के आलिम थे, जो शरीयत और फिक्र के अहकाम के आलिम थे, जो कुरान और सुन्नत की तबलीग करने वाले थे,
जो दुनिया में दुनिया को लीड करने वाले थे, तमाम फराइज की अदायगी का दुनिया के सामने एक नक्शा, एक उसवा, एक पूरा सैंपल पेश करने वाले थे, एग्जाम्पल थे, एक शानदार नमूना थे। ये कोई नया तबका न ईजाद हुआ था, न कहीं से दाखिल हुआ था, न कोई अचानक इमर्ज हो गया था। ये वही एक तसलसल था सहाबा कराम का और उनके बाद ताबेईन का और उनके बाद अतबाउत ताबेईन का और उनके बाद सलफ सालहीन का, वही तसलसल था। उन्हीं में से कुछ लोगों ने लोगों को दुनिया के सैलाब में और दुनिया की रवा रवि में और दुनिया की पूरी तूफान में बह जाने से बचाने के लिए एफर्ट की और जुहद पर मेहनत की और तकवा पर मेहनत की और वरा पर मेहनत की और सिद्ध के नियत पर मेहनत की और तलब रजाए इलाही और तलब कुर्ब इलाही पर मेहनत की और तज़किया नफ़ पर मेहनत की और जुहद पर मेहनत की और मर्तबा एहसान के हुसूल पर मेहनत की और तरीकत पर मेहनत की। यही वो लोग थे जिन्होंने इस पर मेहनत की ताकि इनके वजूद और इनकी एफर्ट्स चश्मा बन जाएं हिदायत का। और वो लोग जो दुनियावी जेब व जीनत के दबाव में, लालच में और उस माहौल के कवी असरात की वजह से जो फिसलते जा रहे हैं, ये जिनके फिसल जाने का डर है, उन्हें रोका जा सके और इस्लाम अपनी असल तालीमात के साथ उसी उसवा पर अहले इस्लाम कायम रहें जिस उसवा पर सहाबा कराम कायम थे। बस इतना उनवान इस गरज के लिए उनको दिया गया। ये मैंने आपको इबन खलदून की पूरी तहकीक बयान की और अब जो मैंने आपको कहा रह गई इस्तिलाह, उस इस्तिलाह पर वो एक और बड़ी लतीफ़ बात कहते हैं और वो कहते हैं कि ये जो तसव्वुफ की टर्म थी, ये भी बिल्कुल उसी तरह सिस्टमेटिकली ये शरीयत के और इस्लाम के तमाम उलूम की तरह, साइंसेस की तरह, डिसिप्लिन की तरह, ये भी तसव्वुफ एक डिसिप्लिन था और इसकी बुनियाद उसी चीज़ पर थी, अल्लाह की ताअत और इबादत भी, जो सहाबा और ताबईन ने की थी। और वो उसके बाद बयान करते हैं कि इसकी इस्तिलाह का नया वजूद में आना, इसको बिल्कुल उसी तरह समझा जाए जिस तरह कुरान मजीद की तफसीर की इस्तिलाहात नई वजूद में आई, हदीस की मुस्तराहात नई वजूद में आई, फ़िक और उसूल फ़िक की इस्तिलाहात नई वजूद में आई और वो तमाम तर इस्तिलाहात कभी आका अलैहिस्सलाम के अहद मुबारक और सहाबा और ताबईन के अहद मुबारक में मौजूद न थीं। अहले इल्म व फ़न तफसीर के बाब में, हदीस के बाब में, फ़िक के बाब में, उसूल फ़िक के बाब में, उसूल हदीस के बाब में, उसूल तफसीर के बाब में, जिस तरह इस्लाम के दीगर उलूम और साइंसेज और डिसिप्लिन में टर्म्स वज़ा करते रहे, उसी तरह अहले तसव्वुफ के लिए भी टर्म्स वज़ा हुई। खुद तसव्वुफ सूफ़ी और बाद अज़ां तसव्वुफ व तरीकत में इस्तेमाल होने वाली इस्तिलाहात। तो फरमाया इसका इसकी पोजीशन वही है इस्तिलाहात की जो पोजीशन बाकी उलूम दीन की है। इसके बाद अब इसी अमर की जो तहकीक इब्न खलदून ने की है और कि ये तसलसल था करने अव्वल का, दौरे सहाबा का और अहद ताबईन और अहद अतबा और ताबईन का, और यही तसलसल दूसरी सदी हिजरी आकर सूफिया और तसव्वुफ और सूफ़ी की इस्तिलाहात आम मुतदावल और मुस्तमल हो गई। इसको अल्लामा किंदी ने बयान किया है अपने ये तसव्वुफ की इस्तिलाह और इसकी मुख्तलिफ टर्म्स के ज़ुहूर होने की तारीख का जिक्र करते हुए, दूसरी सदी हिजरी के अवायल और उसके बाद के वाक़ियात का बयान करके इस्कंदरिया का जिक्र करते हुए अल्लामा किंदी बयान करते हैं कि सूफिया का एक तबक़ात थे जो यामुरून बिलमारूफ़ व यनहौन अनिल मुनकर, जो अमर बिलमारूफ़ और नहीं अनिल मुनकर के फ़राइज़ अदा करते थे और सूफिया के नाम से मरूफ थे, यानी आम शरीयत का अलम बरदार थे, शरीयत की तालीम देने वाले लोग थे, अमर बिलमारूफ़ और नहीं अनिल मुनकर करने वाले लोग थे। और इस तरह मसऊदी बयान करते हैं यहया बिन अकसम की रिवायत से कि मामून रशीद, वो एक रोज़ बैठा था और उस पर अली बिन सालेह एक शख्स अंदर आया जो हाजिब था उसका दरबान, उसने आके कहा मामून रशीद को कि खलीफा मामून रशीद के अमीर अल-मोमिनीन एक शख्स आया है, उसके सफ़ेद लिबास है गाढ़ा जिस तरह ऊनी लिबास होता है पश्मीन का, और वो अंदर आके आपसे किसी मौजू पर बात करना चाहता है। तो इस पर वो यहया बिन अकसम जो रावी हैं वो बयान करते हैं फ़ालिम तो अन्नहु बादुस्सूफिया, उसने कहा कि मैं उसके लिबास का तज़किरा सुनकर समझ गया कि वो सूफिया में से कोई शख्स आए हैं। अब ये दो चीज़ें मुहद्दिस गुमारी इन दोनों रेफरेंसेस को अल्लामा किंदी को और अल्लामा मसऊदी के, दोनों अजीम मुअर्रिख़ हैं, इनके रेफरेंसेस कोट करके फिर वो कहते हैं कि इनसे
ये तस्दीक हो जाती है इमाम कुशैरी के तहकीक की, अल्लामा इब्ने तैमिया की तहकीक की, इब्ने खलदून की तहकीक की और तमाम आइम्मा तसव्वुफ़ और आइम्मा इल्म की तहकीक की कि तसव्वुफ़ एक तसलसल था, मगर इसकी इस्तेलाह दूसरी सदी हिजरी में ज़ाहिर हो गई थी, जिसका ज़िक्र मैं पहली नशिस्त में भी कर चुका हूँ कि मेरे नज़दीक तो ये इस्तेलाह दरअसल पहली सदी हिजरी के अवाखिर में इसका इस्तेमाल शुरू हो गया था, चूँकि इमाम हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने इस इस्तेलाह को बयान किया है। तो वो कहते हैं कि इन वाक़ियात से एस्टेब्लिश हो जाता है कि ये एग्जैक्टली दूसरी सदी हिजरी के अवाइल दौर में इन इस्तेलाहात का इस्तेमाल आम हो गया था। और फिर इसी चीज़ को जो इमाम अबुल कासिम अल कुशैरी ने भी इसको बयान किया और इसको हाजी खलीफा ने कशफुज़ुनून में बयान किया है, हाजी खलीफा ने कशफुज़ुनून में, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि शेख अबू हाशिम असूफ़ी का हवाला देते हुए, जिनके लिए फिर इमाम सुफियान सौरी ने बयान किया जो उनकी सोबतों में बैठे और वो सबसे पहले सूफ़ी के नाम से मारूफ हुए, बल्कि उन्होंने तो सूफिया की पहली खानकाह रमला में कायम कर दी थी। ये सारी डेवलपमेंट दूसरी सदी के अवायल निसफ अव्वल में हो चुकी थी, निसफ अव्वल में हो चुकी थी, और ये दौर बग़ैर शक व शुबा के अतबा ताबेईन का दौर था और ताबेईन का दौर था। लिहाजा अब इसी मौजू पर इमाम अबुल कासिम अल कुशैरी रिसाला अल कुशैरिया में बयान करते हैं कि मुसलमान यानी सहाबा कराम और ताबेईन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने अकदस के बाद, तो चूँकि सहाबा और ताबेईन के टाइटल से बिलउमूम मारूफ थे और उन्हें सहाबा ही कहा जाता था और उन सहाबा के मिलने वालों को फिर ताबेई कहा जाता था, चूँकि ये नस्बत आका अलैहिस्सलाम की सोहबत का इशारा करती थी, मगर इन्हीं के अंदर जो खवास थे ताबेईन के ज़माने में, जो खवास थे जो अमर दीन में और अमल बिद्दीन में और तात में और तकवा में और इबादत में और जुहद और वरा में जो बहुत मजबूत मुस्ताकम और शदीद और कवी थे, वो इन्हीं के अंदर जुहाद और उबाद इन टाइटल्स के साथ जाने जाते थे। जुहाद यानी जिन जो जुहद में मारूफ हो गए थे इन्हीं में से ताबेईन में से, और जो उबाद जो इबादत में बड़े मारूफ हो गए थे इल्म के साथ साथ और शरीयत के दीगर अहकाम पे अमल पैरा होने के साथ साथ। तो वो कहते हैं इमाम अल कुशैरी फरमाते हैं कि फिर जब दूसरी सदी आई तो उसके साथ कुछ बिदआत यानी नई चीज़ों का जहूर भी शुरू हो गया और हवा व हवस के दौर भी शुरू हो गए, तो हर शख्स दावा करने लगा, हर तबका दावा करने लगा कि हम जुहाद हैं और हम उबाद हैं। तो इमाम अल कुशैरी फरमाते हैं और जिसको ताईद की है हाजी खलीफा साहिब कशफुज़ुनून ने, वो कशफुज़ुनून अन असमाइल कुतुब वल फ़नून इसकी जल्द अव्वल सफ़ा 414 पर हाजी खलीफा ने, जो मुहक्किक हैं उलूम के फ़नून के इस्तिलाहात के और कुतुब के, तो उन्होंने इसकी ताईद की है। तो वो उन्होंने जो खवास अहलु सुन्नत थे, ये जो ताबेईन और अतबाउ ताबेईन में जो सुन्नत नबवी पर अमल पैरा रहने वाले शिद्दत के साथ जो मुतमस्सिक बिस्सुन्ना थे, जो सुन्नत नबवी से एक सरे मुंह भी इनहराफ करने वाले न थे, उनमें जो खवास थे बहुत ज़्यादा मुतमस्सिक और मजबूत और मुस्तकम लोग थे, और जो रियायत और निगरानी करते थे कि उनके नफूस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की माइयत में, अल्लाह के ताल्लुक में, अल्लाह की इबादत और उसकी बंदगी में रहें और उन पर कोई ऐसे असरात उनको अल्लाह की बंदगी से दूर न करने पाएं जो उन्हें जुहद से और तकवा से और इबादत से महरूम कर दें, और वह अपने कुलूब की हिफाजत करते थे कि गफलत उनके दिलों पर तारी न होने पाए और उनके नफूस हर वक्त मुज़क्का रहें, और ये जो खवास आल सुन्नत थे जो इन उमूर में मेहनत करने लगे उनको तसव्वुफ़ और उनके तरीक़ा को तसव्वुफ़ और उनको सूफिया के नाम से मुलक्कब किया गया। और ये इसी वक्त में दूसरी सदी हिजरी के अवाइल में इन असबाब की वजह से इनके लिए लफ्ज़ तसव्वुफ़ और लफ्ज़ सूफ़ी और सूफिया मुश्तहर हो गया, और ये पूरे तौर पर दूसरी सदी हिजरी के अंदर मुकम्मल ये लफ्ज़ शोहरत पा चुका था, कबूलियत पा चुका था और हर सिमत मुतदावल हो चुका था। इसके बाद वो बयान करते हैं कि यही वजह है कि तसव्वुफ कतई तौर पर ना अपनी इस्तेलाह में अमर मुस्तहदस है, यानी हदस और बिदत नहीं है, क्योंकि ये कुरून उला कुरून ताबेईन व अतबा ताबेईन में इसकी इस्तेलाह भी जाहिर हो गई थी और इसका माना मफहूम और इसका मजमून तो उससे पहले अहद सहाबा से चला रहा था।
लिहाजा इसको ना मजमूनन बिदअत तसव्वुर किया जा सकता है, ना इस्तिलाहन और लफ्जन बिदअत तसव्वुर किया जा सकता है। कि मजमूनन तो खुद अहद रिसालत, असाब सुफा और अहद सहाबा कराम से यह चला आ रहा था, एक तसलसल था, सुन्नत थी। लफ्जन और इस्तिलाहन भी बिदअत इसलिए नहीं है कि यह खुद ताबेईन और अतबाउ ताबेईन के दौर में, जमी ताबेईन और अतबाउ ताबेईन के दौर में मकबूल, मुतदावल और मशहूर हो चुका था, और ताबेईन और अतबाउ ताबेईन में से किसी ने इस लफ्ज और इस्तिलाह पर इनकार नहीं किया, इसको रद्द नहीं किया, इस पर तनकीद नहीं की, इस पर तान नहीं किया। ये बड़ी लतीफ बात है कि ताबेईन और अतबाउ ताबेईन से तसव्वुफ और इसके बाद सलफ सालेहीन से तसव्वुफ और सूफिया की इस्तिलाह का उनके यहाँ मुतदावल होना, मुस्तअमल होना, मुरव्वज होना, मामूल बन जाना, मशहूर होना तो साबित है, मगर उस दौर में जो कुरूने उला का दौर है ताबेईन अतबाउ ताबेईन और सलफ सालेहीन का, किसी एक से उस दौर में तसव्वुफ और सूफिया का इनकार साबित नहीं है कि किसी ने इनको रद्द किया हो, इनको मतऊन करार दिया हो, इनको बिदअत करार दिया हो, इनको दीन इस्लाम की असल तालीमात से इन्हिराफ करार दिया हो, इनको किताब व सुन्नत से मुख्तलिफ करार दिया हो, शरीयत और हुजूर अलैहिस्सलाम के सुन्नत के तमस्सुक की राह से इनको जुदा तसव्वुर किया हो, कोई एक रेफरेंस और एक कौल भी ताबेईन और अतबाउ ताबेईन का इनके रद्द में नहीं मिलता, जबकि उस दौर में ये इस्तिलाह भी है, ये तसव्वुर भी है, ये लफ्ज भी है, तबका सूफिया भी है, इनकी तारीफ भी है, इनका बयान भी है, मगर रद्द का एक रेफरेंस नहीं मिलता, जिससे ये बात साबित हो गई कि इसको बिदअत कहना खुद बिदअत है। वो चीज़ जो अहद सुन्नत में मौजूद थी, जो अहद सहाबा के बाद ताबेईन और अतबाउ ताबेईन में मौजूद थी, और ताबेईन में से और अतबाउ ताबेईन और सलफ सालेहीन में से किसी ने इसको रद्द नहीं किया, पहली दो सदियों में किसी ने ना इसको रद्द किया, ना इस पर तान की, ना तनकीद की, ना इसको बिदत कहा, बल्कि इसको सुन्नत ही का तसलसल और सुन्नत से ही मुस्तंबत उलूम दीन और तुरों के दीन में से एक तरीका ही समझा, दीन में दाखिल करते हुए। तो आज इसको अगर बिदत और खारिज दीन इस्लाम तसव्वुर किया जाए तो यह तसव्वुर करना खुद बिदअत है और खुद अमरे मज़मूम है, और इसकी बुनियाद चूंकि आका अलैहिस्सलाम ने खुद इसको दाखिल दीन कर दिया था, बुखारी और मुस्लिम की उस मुत्तफ़क़ अल हदीस के तहत जो हदीस जिब्राइल बयान की गई, जिसमें एंड पर ईमान, इस्लाम और एहसान का मज़मून बयान हो चुका। तो जब जिब्राइल अमीन बाहर चले गए तो आका अलैहिस्सलाम ने सहाबा कराम से फरमाया, ये जिब्राइल थे और ये आए थे तुम्हारे पास, ये जिब्राइल आए थे किस लिए, युअल्लिमुकुम दीनकुम अताकुम लियुअल्लिमकुम दीनकुम, ये जिब्राइल अमीन तुम्हारे पास आए थे ताकि तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाएं। ये बड़ी अहम चीज़ थी जिसको जहन नशीन करने की ज़रूरत है कि आका अलैहिस्सलाम ने एहसान को उसी तरह दीन करार दिया कि वो आए थे तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने के लिए। قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم, ये बुखारी मुस्लिम के मुत्तफ़क़ अल्फाज़ हैं कि ये जिब्राइल थे और तुम्हारे पास आए थे ताकि तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाएं। तो आका अलैहिस्सलाम ने लफ्ज़ दीन इस्तेमाल किया ईमान पर भी, इस्लाम पर भी, और ईमान और इस्लाम यानी अकीदा और अमल से फौक, इससे बाला दर्जा एहसान के लिए भी। तो जिस तरह ईमान से जन्म लेने वाला अकीदा दीन रहा, इस्लाम से जन्म लेने वाला निज़ाम तात व अहकाम दीन रहा, इसी तरह एहसान से जन्म लेने वाला निज़ाम जोहद और निज़ाम तरीक़त व तसव्वुफ भी दीन रहा। यह दीन का टाइटल इसको खुद आका अलैहिस्सलाम ने दे दिया था। यही वजह थी कि ताबेईन और अतबाउ ताबेईन और सीदना इमाम मालिक, इमाम शाफ़ी, इमाम अहमद बिन हम्बल जैसे आइम्मा जलील और क़दर, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा, ये जलील और क़दर आइम्मा से सूफिया की सोबत में इनसे बैठना तो साबित है, इनका सूफिया के हक में तारीफ़ के कलिमात साबित हैं, सूफिया की मजलिसों में जाना साबित है, इनसे सूफिया से इस्तिफसार करना, सवाल करना, रहनुमाई तलब करना, सूफिया की तरफ रुजू करना, ये तो साबित है, तसव्वुफ की तारीफ तो साबित है, मगर इन्हीं आइम्मा सलफ सालेहीन और इनसे ऊपर अतबाउ ताबेईन और ताबेईन के दौर से किसी एक से भी सूफिया और तसव्वुफ पर और सूफी की इस्तिलाह पर तान, तनकीद और उसका रद्द करना एक कौल से भी साबित नहीं। अब ये जो ख़राबी जिसने बुनियादी जन्म लिया वो ये कि तसव्वुफ तो आपने देखा कि ओरिजिनेट हुआ था किताब सुन्नत से, इसके ओरिजिनेट होने में और इसकी बुनियादी और असासी तश्कील में किसी खारजी और गैर अरबी और गैर इस्लामी कल्चर का कोई दखल न था।
अगर हिंदुस्तान में उनके तरीके तज़किया के कोई अपने चलते थे तो उसे तसव्वुफ़ का नाम नहीं दे सकते, उनकी इस्तिलाह उनके लिए कोई और इस्तेमाल होनी चाहिए। ईसाई और नसरानी मज़हब में रहबानियत का तरीक था तो रहबानियत की इस्तिलाह काफ़ी है, तसव्वुफ़ का नाम नहीं देना चाहिए था। ईरान के कदीम फ़लसफ़े में और कदीम तौर तरीक़ों में अगर उनके अपने तरीके रूहानी उमूर के बारे में चलते थे तो उसको फ़ारसी और ईरानी रेफरेंस से कुछ और इस्तिलाह मिलती। ख़राबी ये हुई कि इन टाइटल्स के साथ तसव्वुफ़ का नाम मिला दिया गया, फ़ारसी तसव्वुफ़, नसरानी तसव्वुफ़, हिंदी तसव्वुफ़ और इस्लामी तसव्वुफ़, ये खल्त मल्त कर दिया गया। तसव्वुफ़ अज़ अव्वल ता आखिर इस्लामी ही था और इस्लामी ही है और इस्लामी रहेगा। अगर कोई चीज़ हिंदी है तो वो तसव्वुफ़ नहीं है, कुछ और होगा। नसरानी है वो तसव्वुफ़ नहीं, कुछ और नाम दिया जा सकता है। फ़ारसी और ईरानी है जो वहाँ से ओरिजिनेट हुआ और उसकी बैकग्राउंड उनकी पुरानी तहजीब व सकाफत और फ़लसफ़े हैं तो वो तसव्वुफ़ नहीं, उसका टाइटल कुछ और होना चाहिए। तसव्वुफ़ तो वो टर्म है जो मक्का और मदीना से चलने वाली नस्लों में क़ुरून ओला में जो इस्लाम के हुज्जत क़ुरून हैं और सदियाँ हैं उनसे ओरिजिनेट हुआ है और उनसे इमर्ज हुआ है। ये बात करके इंशाअल्लाह ताला अगली नशस्त में हम इसका अगला जो मौजू है इसी तसव्वुफ़ की हकीकत और माहियत के हवाले से उसकी डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। वमा अलैना इल्लल बलाग। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें।